अस्सलाम वालेकुम जी। ये हमने अभी टेंट लगाया है और अम्मा की तरफ से हमें पानी पेश किया गया है। अम्मा तुसी खुश हो? दुआ करो, अल्लाह तो साढ़े वास्ते दुआ कर रही हैं जो जी। अम्मा बहुत खुश है जी। शुक्रिया अलमदरार, शुक्रिया शेख आतिफ साहब। और आपने किए हुए जो वादे थे वो इंशाल्लाह आपके बच्चे यहाँ पे पूरे कर रहे हैं। ये माशाल्लाह चौधरी एहसन साहब हैं, हमारी टीम का हिस्सा। भाई अब्दुल लतीफ़ साहब हैं, आफ्ताब माशाल्लाह। हम मैदान में शेख साहब इंशाल्लाह जो भी आप जिन लोगों के साथ आपके वादे किए हैं वो इंशाल्लाह हम वफा करने के लिए मैदान में। जज़ाकल्लाह। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। उधर ही चलने हैं, उधर ही।